तो भाई ये अपनी डेटसन खड़ी है और ये अपने तंबू के नीचे खड़ी है। तो शुरू में मेरे को ये तंबू थोड़ा अजीब लगता था कि यार ये घर के सामने क्या बना दिया है ना, और लोग भी टोकते थे। लेकिन अब कोई ऐसी बात नहीं है क्योंकि आप लोग खुद ही बना रहे हैं। तो देखो मैंने बार पहले उन अंकल ने बनाया अपनी गाड़ी के लिए, वैसे भी नया लोगों को क्या है, कुछ भी बोलेंगे अपन को तो अपनी गाड़ी बचाने से मतलब है। गाड़ी में धूप में है ना ख़राब हो जाती है, तो उन्होंने भी बना लिया। और कल रात को एक और जादू हुआ, कल रात इस कार के लिए भी बना दिया इनके घर वालों ने। तो अब जगह जगह ऐसे जैसे जैसे गर्मियाँ बढ़ेगी हर गाड़ी के ऊपर ऐसे बना दिया जाएगा। और वैसे तो उसके लिए भी बनाया था, लेकिन अब उसको हटा दिया है क्योंकि उधर पेड़ की छाव आ जाती है। तो पेड़ बड़े बड़े हो गए, पहले पेड़ छोटे थे तो वहाँ पे भी लग रहा था एक।